अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ अच्छे होंगे, अपने अपने काम में मस्त होंगे। तो टाइम देख सकते हैं 12:26 हो रहा है। जुमे का दिन है, नमाज का समय हो चुका है। और आपको जुम्मा मुबारक हो। और मेरे यूट्यूब जितने भी फैमिली, सारे यूट्यूबर्स फैमिली को मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक हो और मेरी पूरी फैमिली की तरफ से। तो आज दुकान पे अकेले बैठे हुए हैं और अभी भी काम धंधा एकदम पूरा एकदम मंदा चल रहा है। तो कोई बात नहीं, ऊपर वाला बहुत बड़ा है, रोज़ी देने वाला वही है और वही सबको खिलाता है, भूखे भूखे सुलाता नहीं है किसी को। और मेहर स्कूल से आई है, जुमे का दिन था तो सवेरे आई, तो उन लोग आंटी के यहाँ गई भी, तैमूर भी गया हुआ है। तो अभी हम ब्लॉग चालू किए हैं और अभी हो सकता है कि नमाज के बाद ही मार्केट जाएंगे। एक तो डिस्प्ले लगाना है और एक तो का दोस्त का ही मोबाइल है नोट 7 प्रो, तो उसका भी डिस्प्ले लगाना है। तो चलिए चलते हैं मार्केट। मार्केट में डिस्प्ले लगाएंगे, नमाज के बाद जाएंगे, मगर खाना वाना खाने के बाद। तो चलिए मिलते हैं मार्केट में।